नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे चैनल लर्निंग ट्रिविया पर। आज हम बात करने वाले हैं राजस्थान हाई कोर्ट के ग्रुप डी के एग्ज़ाम के बारे में। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और एलडीसी के एफिशिएंसी टेस्ट के लिए हम लोग वीडियोस ला रहे हैं, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। अब हम बात करें राजस्थान हाई कोर्ट के ग्रुप डी एग्ज़ाम के बारे में, तो आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि इसका सिलेबस में हिंदी, इंग्लिश और राजस्थान जीके है। राजस्थान जीके में केवल एक टॉपिक मतलब आर्ट्स एंड कल्चर का डाला गया है। इसके अलावा हिस्ट्री, ज्योग्राफी जो एलडीसी में जो कॉमन टॉपिक्स थे वो सब यहाँ से हटा दिए गए हैं। तो ये जो सिलेबस रहेगा ये बहुत ईजी सिलेबस है और इसमें 15 नंबर का जो है इंटरव्यू रहने वाला है सेकंड फेज में। तो आप लग जाइए और जुट जाइए इस एग्ज़ाम की तैयारी में। ये एग्ज़ाम अगर हम लोग बात करें कि एग्ज़ाम कब तक करवाया जा सकता है राजस्थान हाई कोर्ट द्वारा, तो एलडीसी के एफिशिएंसी टेस्ट की जो बात करें वो लगभग मई महीने में कंडक्ट करवाया जा सकता है। उसके जस्ट बाद मतलब जून से जुलाई महीने में आपका ग्रुप डी का एग्ज़ाम राजस्थान हाई कोर्ट द्वारा ले लिया जाएगा। तो जो भी विद्यार्थी ग्रुप डी के एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे थे या जिन्होंने भी फॉर्म इसमें फिल करे हैं, तो ये एग्ज़ाम की तैयारी के लिए आप आज से ही लग जाइए और इस एग्ज़ाम को इजीली आप पास कर सकते हैं। तो जिन भी विद्यार्थियों ने राजस्थान हाई कोर्ट एग्ज़ाम ग्रुप डी के लिए फॉर्म फिल करे हैं और जो भी विद्यार्थी राजस्थान हाई कोर्ट ग्रुप डी की प्रिपरेशन कर रहे हैं, वो सभी विद्यार्थी इस एग्ज़ाम के लिए आज से ही प्रिपरेशन चालू कर दें, क्योंकि ये सबसे ईजीएस्ट एग्ज़ाम होने वाला है और इस साल आपको डेफिनेटली ये पोस्ट मिल जाएगी। तो जुड़े रहिए चैनल के साथ में। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को लाइक कर सकते हैं। थैंक यू।